हेलो दोस्तों, ये देखिए एक टीवी है मेरे पास, सोनी का है। इसमें एक प्रॉब्लम था पैनल का, वो तो सॉल्व हो गया। पर अब इसमें दिख रहा है एक एबी सॉकेट में, ये जो एबी का सॉकेट इनपुट हो रहा है वायर, वहाँ पर एबी सॉकेट में ये देख रहे होंगे एबी वायर का पिन टूट के पड़ा हुआ है। तो इसको निकाल, अगर ये पूरा सॉकेट चेंज करना पड़े तो मुश्किल हो जाता है। पर इसको निकालने का एक आसान तरीका मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ये ज़रा सा छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ, मोबाइल पकड़िए ज़रा। इसको निकालने का एक आसान तरीका है दोस्तों, मैं दिखा रहा हूँ आपको लाइव। दर जरा इसको दिखा इधर। ये देखें आप, एक कोई भी एक रेजिस्टेंस ले ले पतला सा, पंखा बंद कर दीजिए थोड़ा सा। और करना क्या है, रेजिस्टेंस के मुंह को ये देखिए कितना शार्प रहता है। इसको मैंने थोड़ा सा टेढ़ा करके ऐसे यू टाइप का बना के चपटा कर दिया हूँ। अब इसको करना ये है कि आयरन से लेके ये जिसमें टूटा हुआ, जैसे देखिए दोस्तों, ये मैं दिखा रहा हूँ। ये बहुत काम का मैं टिप्स दे रहा हूँ आपको। अगर ऐसा बाई चांस कभी हो जाए तो आप लोग खुद से ही घर में ही ऐसा इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसे गर्म करके किसी चीज़ के माध्यम से और ऐसे खींच लें। ये देखिए दोस्तों, ये निकल के उसमें से आ गया मेरे हाथ में। और ये जो पीतल वाला पॉइंट है, इसे भी आप लोग टांग के ऐसे निकाल ले। देखिए, तो इस तरह से आप, इसमें भी फंसा हुआ मैं उसे भी निकालूंगा। उससे पहले मैं इसको यहाँ से हटा दूँ। अब देखिए दोस्तों, ये आयरन गर्म होना चाहिए और इसके अंदर जो है वो भी निकल के आएगा बाहर। ये देखिए दोस्तों, मैं इसको थोड़ा सा गर्म कर दूंगा। गर्म करके हल्का सा प्रेस करके रखना है, ये अंदर तरफ ढुक जाता है प्लास्टिक में पिघल के। और उसके बाद फूंक मार के इसे ठंडा करना है और इसे फिर ऐसे टान लेना। ये नहीं फंसता, मुझे देखा नहीं। हाँ, अब फंसेगा। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए ये टूटा हुआ मेरे हाथ में और ये पिन सब क्लियर हो गया। नहीं तो ये सॉकेट नहीं, उसमें वो पिन डालेगा तो ऐसे चले जाएगा अंदर। पीतल तो बार कोई दरकार नहीं, और मतलब प्रेस कर ले वो निजे ही ढुके जाए। तो ये अब आप लोग देख रहे होंगे एकदम पूरा सा क्लियर हो गया दोस्तों। अब ये सॉकेट काम का है, नहीं तो उस समय अगर ये उसके अंदर रह जाता या अगर ये इसके अंदर रह जाता तो इस सॉकेट में आप इनपुट नहीं कर पाते। तो ये छोटा सा वीडियो बस इसी बात को समझाने के लिए था दोस्तों, कि उससे अगर इसमें कभी फंस जाए तो उसे कैसे निकालें। तो मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।